हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेडिसिन्स न्यूज़ चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इस मेडिसिन के बारे में, इस सिरप के बारे में जिसका नाम है ट्राइकोल्ड प्लस सिरप। ट्राइकोल्ड प्लस सिरप सार्ले कंपनी का बहुत ही शानदार बेहतरीन प्रोडक्ट है। यह बहुत फेमस है अपने गुणों के कारण। आइए बात करते हैं ट्राइकोल्ड प्लस सिरप के अंदर डले हुए कॉम्पोनेंट के बारे में। इसके अंदर पैरासीटामोल डला हुआ है 125 मिलीग्राम में, फिनाइलफेनामिन हाइड्रोक्लोराइड पड़ा हुआ है 5 मिलीग्राम में, क्लोरोफेनामिन मिलेट डला हुआ है 1 मिलीग्राम में। यह सारे कंपोनेंट आपस में मिलकर एक सिरप बेस बनाते हैं जो कि स्ट्रॉबेरी फ्लेवर में आता है। अब हम बात करेंगे इसके प्राइस के बारे में। तो 80 यानी 80 रुपये में आपको ये 60 ml का सिरप कहीं से भी मिल जाएगा। कहीं से भी आप इसे परचेज कर सकते हैं, खरीद सकते हैं। आइए बात करते हैं इसके होने वाले बेनिफिट लाभ के बारे में। बहुत सारे बच्चों को जुकाम खांसी की शिकायत होना, बुखार होना, गले में खराश, गले में दर्द होना, छींकें आना, कोल्ड इन्फेक्शन होना, चेस्ट कंजक्शन होना, ये सारी समस्याएं रहती हैं। इन सभी तरह की समस्याओं में आप लोग ट्राइकोल्ड प्लस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। यह एक कोल्ड सिरप है जो कि बच्चों में होने वाले हर तरह के कोल्ड के इन्फेक्शन को ख़त्म करने का काम करता है, जुकाम को ख़त्म करने का काम करता है। आइए बात करते हैं ट्राइकोल्ड प्लस सिरप के यूज़ करने का, इस्तेमाल करने का क्या तरीका है उसके बारे में। तो दोस्तों, ट्राइकोल्ड प्लस सिरप का इस्तेमाल आप अपने बच्चे के वेट के हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। बच्चे की एज के हिसाब से आप उसे इसका इस्तेमाल करवा सकते हैं, या फिर अपने डॉक्टर से परामर्श लेने के बाद आप इसका यूज़ बच्चे की एज के हिसाब से अपने डॉक्टर से परामर्श लेने के बाद आप उसे यूज़ करवा सकते हैं, उसे यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद।